हेलो एवरीवन। तो आज हम साइट पे कास्टिंग कर रहे हैं एक गर्डर की, जो कि हमारा प्री स्ट्रेस्ड गर्डर होगा। ये इसकी जब हम स्ट्रेसिंग करेंगे तब मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं आज आपको दिखाना चाहता हूँ एक पंप। इस पंप को बोलते हैं स्टैटिक कंक्रीट पंप। इस पंप की हेल्प से हम इस गर्डर की कास्टिंग कर रहे हैं। ये कंक्रीट को आगे तक फ्लो कर रहा है इस पाइप के थ्रू। ये आप देख रहे हो पाइप, इस पाइप से कंक्रीट जा रहा है इस गर्डर में आगे पूरा, और इसकी यहाँ पे कास्टिंग की जा रही है। तो ये आप देखोगे हम साथ साथ में इसकी जो कॉम्पैक्शन भी कर रहे हैं वाइब्रेटर के साथ। ये देखोगे आप, ये ऐसे कंक्रीट इस पंप के थ्रू आ रहा है आगे तक। Thanks for watching this video.